जाने गरम मारना। भैया हो गए 50 रुपए। क्या मशीन पैसे आ गए रे? आ गए तो बोला क्यों नहीं? तो बोल रहा हूँ ना, सांस तो लेने दे। टाइम पे बोला कर। मिला पर लेट पेटीएम पर 69 रुपए 69 प्राप्त हुए। 70 नहीं की मैं 69 झूठ कैसे बोल हो रही है गया? आपकी मशीन, मैंने 69 रुपीस करे और ये 69 बोल रही है। अबे अंग्रेज की औलाद, 69 का मतलब ही 69 होता है। तमीज मशीन। तेरे को कितनी बार समझाया, कस्टमर भगवान का रूप होता है, तमीज से बात करा कर उनसे। भैया हो गया पेमेंट। ठीक है भैया। अरे मालिक रोको, उसको पेमेंट नहीं आया। ओए जरा, क्या हो गया? तेरा पेमेंट तो आया नहीं। भाई इसको ये देखो, कर दिया मैंने। तेरा पेमेंट आता का है? अरे नहीं आया मेरे पास। भैया मैंने कर दिया, मैं जा रहा हूँ। टेक्निकल इशू हुआ अरे नहीं आया, रोको उसको। अबे साले झूठ बोल रही है। अरे मालिक, अरे हट टेक्निकल मालिक। इशू अरे क्या हो गया? वो आ गया पेमेंट। तो बोला क्यों नहीं? वो टेक्निकल इशू